तो आज मैं आप लोगों को बहुत ही इजी तरीका बताने वाली हूँ मार्केट जैसा क्रीम केक घर पे बनाना। इसके लिए सबसे पहले हमें फ्रेश क्रीम लेनी है, उसे हमने बीट कर लेना है और हमारी व्हिप क्रीम बनकर तैयार हो जाएगी। उसके बाद मेरे पास जो चॉकलेट स्पॉन्ज था, मैंने उसको 3 लेयर में कट कर लिया। फिर मैंने एक शुगर सिरप लिया, उसको मैंने 1 बाय 1 लेयर पे लगाया और उसके बाद व्हिप क्रीम लगा के और उसके ऊपर मैंने ये फ्रूट जैम लगाया है। मैंने ये ब्लैक फॉरेस्ट फ्लेवर में बनाया है। ऐसे ही हम तीनों लेयर्स को 1 बाय 1 तैयार कर लेंगे और लास्ट में पहले हम इसकी क्रीम कोटिंग करेंगे और फिर उसके बाद फाइनल टच देंगे। इसी को आप और भी किसी फ्लेवर में बना सकते हैं, फ्रूट फ्लेवर में, बटर स्कॉच फ्लेवर में, बिल्कुल सेम तरीके से। ऐसे ही रेसिपीज और वीडियोस के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। और अगर कोई क्वेरी है तो आप कमेंट कर सकते हैं। थैंक यू।